क्या आपने कभी नोटिस किया कि आप चाह कर भी अपनी आंखें खोलकर छींक नहीं सकते? आखिर ऐसा क्यों? छींकना शरीर का एक इनवॉलेंटरी रिफ्लेक्स है। जब छींक आती है तो हमारे फेफड़ों से हवा लगभग 100 मील प्रति घंटे की रफ्तार से बाहर निकलती है। इस दौरान दिमाग हमारी नाक, गले और यहाँ तक कि आंखों की मांसपेशियों को भी सिकुड़ने का सिग्नल भेज देता है। यह असल में शरीर का एक सुरक्षा कवच है, ताकि छींक के साथ बाहर निकलने वाले कीटाणु और इरिटेंट्स आपकी आंखों में न चले जाएं। और हाँ, वो पुरानी कहानी है ना कि छींकने से आंखें बाहर आ जाएंगी, तो सिर्फ एक अफवाह है। आपका शरीर इतना भी कमजोर नहीं है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को शेयर कर दो जो ऐसी अफवाहें फैलाता हो।